उल्लू के 5 फैक्ट। उल्लू इंसानों से 10 गुना धीमी भी सुन सकते हैं और किसी भी दिशा में अपने कानों को सुनने के लिए घुमा सकते हैं। उल्लू उड़ते समय बिल्कुल भी आवाज नहीं करता क्योंकि इनके पंख का ऊपरी हिस्सा एक मुलायम छाल से बना होता है। वो आवाज को अपने अंदर सोख लेता है। उल्लू रात के घने अंधेरे में मनुष्यों से 100 गुना बेहतर और 100 फीट दूर से देख सकता है। उल्लू किसी भी वस्तु को 3D फॉर्मेट में देख सकता है, यानी वह किसी भी वस्तु की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों को देख सकता है। उल्लू की आंखें उसके दिमाग जितनी बड़ी होती है, जो कभी हिलती नहीं है बल्कि एक जगह फिक्स रहती है। ऐसे ही फैक्ट के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।